आपने बताया कि दाहिने वाले घुटने में दर्द है। ये 2-3 साल हो गए। हाँ। 2-3 साल से है। हाँ। और कमर में भी दर्द है। ठीक है, घुटने में सूजन भी है। घुटने में जलन जैसा लगता है और पूरे पैर में जलन लगती है, मिर्चे जैसे। कमर से लगाई, कमर से लगाई पूरे पैर में। ठीक है, और नींद कभी कभी डिस्टर्ब होती है। कभी कभी हाँ, जब सुस्ती हो रहे हैं। हाँ, गैस थोड़ा बहुत बनता है, थोड़ा बहुत बनता है। और गर्दन के पीछे सिर में दर्द है, सर में दर्द है। और चेस्ट में इधर दोनों तरफ दर्द है, इधर भी और इधर भी, दोनों तरफ। और कोई दिक्कत इससे? पेशाब वगैरह ठीक आता है? नहीं, तो बहुत जैसे पानी पिया वो वही हिसाब से। हाँ हाँ, पेशाब वगैरह होता है। हाँ। ठीक है, और किसी तरह का कोई दिक्कत? नहीं, और कोई दिक्कत नहीं। बार बार लैट्रिन जाना पड़ता है नहीं। या डाइजेशन ठीक ना रहता हो? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे दवाइयाँ हम खैले रहने ना तो कुछ टाइट हो गई लैट्रिन टाइट। हाँ, नहीं तो सही हो जाएगा। सही होगा। चलिए आइए फिर हम लोग यहाँ पे सर इधर करके लेके करेक्शन करेंगे, समझ रही हैं? इसमें हम लोग ज्वाइंट जो अलाइनमेंट नहीं होती है उसको अलाइन करते हैं। इस घुटने में पूरा सूजन है, घुटना टच करने पे दर्द भी हो रहा है, तो गर्म लग रहा है। हाँ, जलता जैसे। हाँ, जलन जैसी लग रही है। होला इस घुटने में भी होता है। हाँ, अच्छा, इसका टेम्परेचर लोकल टेम्परेचर नॉर्मल है। इसका लोकल टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, मतलब यहाँ गर्म लग रहा है और इसमें नॉर्मल लग रहा है। इस घुटने को गर्म लग रहा है। ठीक है, हाथ और पैरों में झंझनाहट तो नहीं लगती है? नहीं लगती है। दोनों हाथ बगल में रखिए, लोग देखेंगे तो एक पैर भी इनका छोटा बड़ा है। गीला छोड़िए, ये देखिए, ये पैर छोटा लग रहा है और ये पैर बड़ा लग रहा है। ठीक है, इसमें लगभग 1 इंच का डिफरेंस है, आधी इंच से ज्यादा, 1 इंच अप्रॉक्स। ठीक है, हम लोग इसको अलाइन करेंगे। ठीक है, मेरी तरफ चल रहा है। यहाँ मैंने ये जो पेल्विक रीजन है इसको हम पेल्विक बोन जो डिस्टर्बेंस है उसको ठीक कर रहे हैं। हाँ, आया, आवाज आई है? हम यहाँ पे जो नस दब रही है उसको हम जो दब रही है उसको ठीक करने की कोशिश करेंगे। गिरेंगे नहीं आप, हाँ, ऐसे पकड़े रहिए गर्दन को ऐसे। ठीक, हम लोग ये ठीक। शरीर ढीला छोड़िए, मुंह खोल के रखिए। हाँ, आवाज आई पूरा? कट से पूरी मुंह खोल के रखिए बिल्कुल। हाँ, ठीक है, पूरी गर्दन आपकी स्टिफ है, समझ रही हैं? दिक्कत है, मुंह खोलिए, मुंह खोलिए। हाँ, आया, शरीर ढीला। हाँ, ऐसे रखिए। बिल्कुल सही। हाथ छोड़िए, हाथ छोड़िए। फ्री छोड़िए, आप उठाइए मत, आप मत उठाओ, सीधा रखो, सीधा, मैं कर लूंगी। सिर बिल्कुल ढीला। मसल स्टिफ होता है इसलिए पता नहीं चलता है, 2-3 बार जब होता है तो धीरे धीरे। आप सर उधर करिए, आप ढीला छोड़
चलिए बहुत सही, इस पे बैठिए। आप ऐसे रखिएगा। ठीक, आइए। थोड़ा सा वहां से लेके यहाँ तक चलिए, चल के दिखाइए, चलिए आइए। दर्द हो रहा था जो, उतना ही दर्द है या थोड़ा हल्का लग रहा है? हल्का लगा था। हल्का लग रहा है? कितना हल्का लग रहा है? थोड़ा बहुत ढेर हल्का हो गया जैसे चला नहीं। चलिए चलिए, 2-4 बार चलिए, पता चलेगा। हाथ छोड़िए, हाथ छोड़िए, आराम से चलिए। साड़ी थोड़ा सा लंबा है तो इसलिए। हाँ हाँ हाँ, अब बैठिए बैठिए। चलने में जो था उसमें कितना हल्का लग रहा है? थोड़ा सा जरूर वही बाहर था, हल्का हुआ है। हाँ, अभी हम लोग कितने मिनट आपको ये कराए हैं? जो हम लोग कराए हैं 10 मिनट तक हुआ है, ठीक है। और उसमें आपको थोड़ा हल्का लग रहा है। थोड़ा हल्का मतलब कितना हल्का लग रहा होगा? जैसे 100 में मतलब पैर धरने तो नहीं दर्द करता। पैर रख रही थी तो नहीं हो रहा, पहले हो रहा था। हाँ, ये तान देता है ये। ये जो कायरोप्रैक्टिक सेशन दिए हैं, ये 10 मिनट का सेशन दिए हैं आपको। 10 मिनट मुश्किल से हो रहा होगा, इसमें कई बार फोन भी आया है। तो ये 10 मिनट में मतलब काफी हल्का लग रहा है आपको? हाँ, हल्का लग रहा है। हल्का लग रहा है। और कमर में, गर्दन में कैसा लग रहा है? कमर में जैसे और सिर में जो हल्का लग रहा है कुछ? जैसे रोज नहीं दर्द करी सर। हाँ हाँ हाँ, कभी कभी डेली बथी, कभी 2 दिन पे 1 दिन पर बथी, बाकी सर दर्द। लेकिन सर आज थोड़ा शरीर हल्का लग रहा है, पूरा शरीर, पूरा शरीर हल्का लग रहा है। हाँ, ठीक है, तो हम लोग यही एक वीडियो बनाए हैं उसको वो करने के लिए कि आप जैसे मरीज जो होते हैं, बहुत लोग सोचते हैं केवल दवा से ही सब कुछ ठीक होता है। तो ऐसा नहीं है, केवल दवा से सब कुछ नहीं ठीक होता। कुछ कुछ एक्सरसाइज करने पे जो हम लोग कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करते हैं, इससे भी बहुत दर्द कम हो जाता है। ठीक है, तो बहुत जल्दी रिकवर हो जाता है। ठीक है, जैसे हम 5 से 10 मिनट का दिए, हमारे पास अगर 2-4 बार 5 बार आ जाती हैं तो दर्द आपका बहुत कम हो जाएगा। जो सिर में दर्द होता था, आपको कमर में दर्द होता है, आपके गर्दन में होता है, आपके घुटने में होता है, ये दर्द बहुत कम हो जाएगा। ठीक है।